प्रणाम सुंदर सर जी। आप श्री जी महाराज वे धाम के धनी सचिदानंद स्वरूप आप श्री प्राणनाथ जी अपने मुखार बिंद की शोभा हम रूहों को बताते हुए कह रहे हैं, गौर नीलवट रंग उज्जवल। मेरे प्रीतम के ललाट का रंग उज्जवल और गौर नूरमयी, नूर के सारे गुण सिकुड़ कर जैसे मेरे प्रीतम के मुखार बिंद के ऊपर छा गए हैं। वो कांति, वो ऐश्वर्य, वो असीम सुंदरता आठों सागरों का रस मेरे प्रीतम के मुखार बिंद के ऊपर लहरा रहा है। ये नूर है। नूर माने प्रकाश नहीं, नूर का मतलब है ऐश्वर्य, कांति, चेतनता, चंचलता, चकलाई, निर्मलता, सुगंधिता, कोमलता, अनंत गुण। ये अनंत गुण एक साथ मिलकर मेरे प्रीतम के मुख के ऊपर झलक करते हैं और वो अद्वितीय शोभा, बस ऐसा लग रहा है कि मैं वहां से नजर ही न हटाऊं। ये अनुपम सौंदर्य, ये रस भरे रसिक मेरे प्रीतम के मुखार बिंद, उसकी सलूकी, उसकी शोभा, उसकी सुंदरता, यहाँ पे जुबा से किन शब्दों से इसका वर्णन करें। इस शब्द में न आने वाले मेरे प्रीतम के स्वरूप को रूह की नजरों से, हर्ष की नजरों से हमें दिल में बसा लेना है। वैसे गौर नीलवट अति सुंदर, जाऊं बल बल मुखार बिंद, ऐसे सुंदर मुख कमल के ऊपर मैं वारी वारी जा रही हूं। कई सुख ऐसे हैं, कई शोभा ऐसी है कि जिसका वर्णन करना असंभव है। उसको दिल में बसाया जा सकता है, उसका आनंद लिया जा सकता है, उसकी शोभा में डूबा जा सकता है। उसका एहसास तो होता है, लेकिन शब्द में उसका वर्णन करना संभव नहीं होता। ऐसे गौर उज्जवल मेरे प्रीतम का मुखार बिंद जैसे जैसे मेरे दिल के अंदर छा जाता है, मैं कुर्बान होती जाती हूँ, वारी वारी जाती हूँ। हे रास रंग छवि देखिए, काढ़त विरहा निकांदा। ये छवि को जैसे जैसे हम देखते जाएंगे, जी कह रहे कि काढ़त बिरहा निकंद,
विरह का निकंदन निकल जाता है, जुदागी का एहसास खत्म हो जाता है। रूह को इस खेल में आने के बाद जैसे जैसे प्रीतम के स्वरूप की शोभा का वर्णन इस इलम से, इस सहूर से मिलता जाता है, वैसे वैसे उसकी तड़प, पिया मिलन की आस और बढ़ती जाती है। बस दिल में एक ही चाहना रह जाती है, कब मिलसी अपने तनी, कब मिलेंगे प्रीतम से, कब वो अर्श की लीला में फिर गतान हो जाएंगे। और जब ये प्रीतम के मुखार बिंद दिल में बस जाता है तो ऐसा लगता है कि अब विरह की वो अग्नि शांत हो, प्यासे को जैसे पानी मिल गया। कई दिनों से तड़पती रूह को एक आश्रा मिल गया कि चितवन से अपने प्रीतम के मुख कमल को, मुखमंडल को, मुख की इस सुंदरता को, इस रस भरे रसिक को अपने दिल में बसा ले। और निश्चित रूप से ये सुंदर मुख हमारे विरहा को दूर कर देता है। दिल के अंदर एक आनंद, एक ऊर्जा प्राप्त हो जाती है। ये मुखमंडल दिल में बसते ही मैं रोज कहता हूं कि यही एहसास होता है कि जैसे रोंगटे हमारे खड़े हो जाते हैं, नसों में खून अधिक तेजी से बहने लग जाता है, दिल की धड़कनें कुछ और बढ़ जाती है। प्रीतम की चाहत इतनी अधिक हो जाती है कि ये मुख देखकर प्रीतम मिलने की तड़प अंदर उठ आती है। जो मुख शोभा देखिए तो उपजत रूह आराम। और ऐसी तड़प में जब प्रीतम के मुख को अपने दिल में हम भर लेते हैं तब रूह को आराम मिलता है, चैन मिलता है, शांति मिलती है, सुख और आनंद मिल जाता है, एक हाशकारा हो जाता है कि अब प्रीतम की मिलन की घड़ियां कोई दूर नहीं है। अब दिल में एक आस जग जाती है कि मिलन की बेला अब बहुत नजदीक है। ये मुख को दिल में बसाते ही ऐसा एहसास होता है कि जैसे अर्श के सारे सुख मेरे दिल के अंदर बस गए और ये संसार का सारा ताप मिट गया, सारी यातनाएं, सारी वेदनाएं जैसे समाप्त हो गई। एक पल के अंदर वो अखंड सुख का एहसास दिल में आ जाता है। जन्मों जन्म की प्यास जैसे बुझ जाती है। इस सुमधुर रस भरे मेरे रसिक प्रियतम का ये मुखार बिंद हम रूहों को बहुत आराम और सुख प्रदान करता है। आठों पहर आसिका एहि मागत है ताप।
एक बार ये मुखमंडल दिल में क्या बस गया, रूह की खुराक ही वो हो जाती है। रूह का फिर खाना दीदार, पीना दीदार और इश्क में आराम। मेरे प्रीतम के मुखारविंद के दर्शन का यही उसका खुराक हो जाता है, वही उसका पीना हो जाता है और वही इश्क में उसका आराम हो जाता है। और रूह बार बार यही खुराक चाहती है कि हे प्रीतम, आठों प्रहर मैं आपके इश्क में बिगी रहूं। आठे पहर ये आपका मुखमंडल मेरे दिल में बसा रहे, मेरे नजरों से एक पल के लिए भी ये दूर ना हो जाए। 24 घंटे बस मैं उसी की मस्ती में मस्त रहूं। जहां भी जाऊं, जो भी करूं, आपका मुख मेरे दिल से हटे नहीं। मेरी नजरों के सामने हर चीज में मुझे आप ही आप दिखाई देने लग जाए। ये इश्क की पराकाष्ठा है कि जहां दिल लग जाता है फिर हर चीज में का स्वरूप नजर आ जाता है। एक बार प्रीतम के मुख का दर्शन हो जाए तो ये प्रकृति के हर एक गुण के अंदर मेरे प्रीतम का मुख नजर आएगा, प्रीतम के सुख नजर आएंगे। ठंडी हवा की एक लहर भी आ गई तो सुगंधी मेरे प्रीतम की एहसास हो जाए। बारिश की 4 बूंदे क्या गिर गई, मेरे प्रीतम का मुख कमल नजर आ जाएगा। आसमान में बादल दौड़ने लगेंगे, दिल तड़प उठ रहेगा कि मैं भी इस बादल के ऊपर चढ़कर मेरे प्रीतम के मिलन के लिए दौड़ती चली जाऊं, दौड़ती चली जाऊं, दौड़ती चली जाऊं। आठों प्रहर बिना रहे। प्रकृति के एक एक गुण को देखते देखते हर चीज में उसे प्रीतम नजर आए। कोई बेल जैसे पेड़ के साथ लिपटी हुई नजर में आवे तो तुरंत यही बात दिल में आ जाए कि मैं भी अपने प्रीतम के साथ ऐसे ही लिपट जाऊंगी, एक पल के लिए उनको जुदा नहीं करूंगी ताकि फिर मुझे ये विरह का ताप सहन न करना पड़े। आठों पहर जिस परिस्थिति में होगी, जहां भी नजर पड़ेगी, प्रीतम के सुख उसको तुरंत ही याद आ जाएंगे और उसी सुख की मस्ती उसको चढ़ती रहेगी। यही रूहों का खुराक है, यही हमारा काम है। जो गौर रंगा देखिए, जुबा कहा कहे हक माना। वहां पे कहीं गौर उज्जवल स्वरूप किसी का देख लेवे, कोई चीज यहाँ उज्जवल देख लेवे तो ऐसा लगेगा कि जैसे मेरे प्रीतम का मुखारविंद भी ऐसे ही उज्जवल निकलेगा। आसमान में मेघ धनुष नजर आएगा तो मेघ धनुष को देखते ही नजर आएगा कि हाँ, मेरे प्रीतम के मुखारविंद के ऊपर भी ऐसे ही अनंत रंग छाए हुए। कहीं भी उज्जवलता नजर आई तो उसी उज्जवलता में मेरे प्रीतम का मुख मुझे नजर आए। कहीं वृक्ष की हरियाली देखी
तो उस हरियाली में भी मेरे प्रीतम के मुख की उज्जवलता मुझे नजर आए। यही धनी कहते हैं, यहाँ इस संसार की किसी भी उज्ज्वलता को देखते हुए मुझे मेरे प्रीतम का स्वरूप तुरंत दिल में चढ़ चढ़ के वो याद आता जाएगा। अर्श की वो उज्ज्वलता मेरे दिल के अंदर बसती चली जाएगी। और कछु न देवे देखाई, आगो अर्श सुभान। और कुछ नजर नहीं आएगा मेरे प्रीतम के स्वरूप के सामने, और कोई बात नजर ही नहीं आए। खिन में हंसे, खिन में रोवे, खिन में गावे गीत, ये हालत होती चली जाएगी। खिन में हंसेगी, प्रीतम की कोई बात याद आ जाएगी, बिना वजह से वो हंसती रहेगी, बिना वजह से रोती रहेगी। प्रीतम की याद में वो आठों प्रहर बस बिगी रहेगी। प्रीतम के मुख के सिवा और कोई चीज, प्रीतम के स्वरूप के सिवा और कोई चीज, अर्श के आनंद के सिवा और कोई चीज उसकी नजरों में नहीं आई। जहां भी नजर पड़ेगी वहां उसे प्रीतम ही प्रीतम दिखाई देने लगेगी। जहां भी रंग नजर आएंगे तो उस रंगों में प्रीतम के आभूषण, प्रीतम के नंग, प्रीतम के वस्त्र, प्रीतम के एक एक अंग के ऊपर छाए हुए उस रंगों की रंगीनता उसे नजर आए। हर चीज में रूह प्रीतम बस उसी की याद में बिकी रहेगी, उसी की याद में डूबी रहेगी। हसत शोभित मुख हरवटी, अति सुंदर सुखदाय। और जब मेरे प्रीतम मुझे देखकर हंसते, मुझे देखते ही उनके मुख के ऊपर जैसे हंसी छा जाती है, हास्य छा जाता है, आनंद की अनुभूति दिखाई पड़ जाती है। प्रीतम का पूरा मुखारविंद जैसे हंसते हुए नजर आ जाता है। और उस समय गौर हरवटी, मुख कमल के नीचे का हिस्सा जो हरवटी कहते हैं, उस हरवटी जैसे हंसती हुई नजर आ रही, एक एक अंग जैसे खुश खुश नजर आ जाता है। अंग अंग से जैसे आनंद टपक रहा है। पिया मिलन की उस सुमधुर बेला, और उस बेला में प्रीतम का आनंदित प्रफुल्लित चेहरा, इतना सुंदर स्वरूप मुझे अपार सुख प्रदान करता है, अपार आनंद प्रदान करता है। हाय हाय रूह नजरा या सो बांध के, क्यों टुक टुक हो न जाए। हाय हाय, ऐसे सुंदर स्वरूप को देखकर, ऐसे सुंदर स्वरूप के साथ अपनी नजरें मिलाने के बाद वो रूह जागृत क्यों न हो जाए, उस स्वरूप के ऊपर कुर्बान क्यों न हो जाए, वारी वारी क्यों न जाए।
इतने मधुर स्वरूप का रसपान करने के बाद क्या दुनिया की और कोई चीज इससे अधिक सुंदर है जहां हमारी नजर पड़ जाएगी? हाय हाय, धनी जी कह रहे कि ऐसे सुंदर स्वरूप को देखने के बाद रूह वारी वारी क्यों न जाए, टुक टुक क्यों न हो जाए, उस तन के ऊपर, स्वरूप के ऊपर अपने आप को न्यौछावर क्यों न कर दे। ऐसा सुंदर स्वरूप, और उस स्वरूप के साथ मेरी नजरें मिली हुई है और उसी स्वरूप का, सुंदरता का मैं रसपान करती रहती हूँ। अति गौर सुंदर हरवटी और तंत शोभा सलूक। अति गौर सुंदर हरवटी, आशिक रूह को प्रीतम के एक एक अंग से सुंदरता, प्रेम, इश्क, आनंद ही बरसता हुआ नजर आता है। आशिक ही वो है और एक ही आशिकी है जो अपने प्रीतम के एक एक अंग की सुंदरता की वो कायल हो जाए, उस सुंदरता को देखकर वो घायल हो जाए, मेरे प्रीतम के स्वरूप के ऊपर वो कुर्बान हो जाए। गणेश जी कह रहे गौर सुंदर हरवटी, मेरे प्रीतम के मुखारविंद की ये शोभा अति सुंदर दिखाई देती है और अति सुखदायी। मेरी चाहत ही तो है प्रीतम के साथ, और जब मेरी चाहत मुझे मिल जाए तो इससे अधिक सुखदायी पल और क्या हो सकती है। जिसे मिलन की तड़प दिल में बसी हुई है वो जब सामने आ जाए और फिर तड़प न मिटे, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। ऐसे मेरे प्रीतम का स्वरूप अति सुखदायी, अति आनंददायी और मुझे दिल को ठंडक पहुंचाने वाला नजर में आ जाता है। बड़ा चरज ये देखिया जीवड़ा सुनत न होए टुक टुक। जी कह रहे कि आश्चर्य हो रहा है, बड़ा अचरज ये हो, मेरे प्रीतम के ऐसे अनुपम सौंदर्य को निहारने के बाद, दिल में बसाने के बाद, चितवन के उस स्वरूप के साथ अपनी सुरता को बांधने के बाद जीवरा क्यों न होए टुक टुक, आत्म जागृति क्यों न हो, परातम क्यों न जागृत हो जाए, फिर क्यों नजर संसार के ऊपर उसकी पड़ी रहे। ये तन चाहे अपनी पूर्ण उम्र तक यहाँ संसार में रहता रहे, उससे आत्म को कोई फर्क नहीं पड़े। उसकी नजर यहां से हट गई और अपने प्रीतम के स्वरूप के साथ मिल गई। ऐसे सुमधुर स्वरूप को देख कर भी रूह जागृत क्यों न हो जाए। ये आश्चर्य हो रहा है, अचरज हो रहा है। बात बिल्कुल सही है। इतने सालों से ये पानी को सुन सुन कर चर्चा भी सुनी, कई सालों से इसी के अंदर गल गए,
लेकिन अब भी यदि हमारे अंदर कोई परिवर्तन न आए तो ये आश्चर्य है। ये ऐसा पारसमणि है कि सड़े से सड़े हुए लोहे को स्पर्श करते ही उसको सोना बना देने की क्षमता रखता है। ये वाणी ऐसा पारसमणि है। और ये पारसमणि, इसके सारे गुण समझने आने के बाद भी हमारी रहनी में परिवर्तन न हो जाए, इतनी वाणी समझने के बाद भी नजरों से ये संसार छूट न जाए, नजरों से छोड़ना है, समझदारी में ला जाना है। यहाँ सब कुछ मेरा होते हुए भी मेरा कुछ नहीं है। सब कुछ मेरा होते हुए ये अचरज आश्चर्य हो रहा। या तो यदि ये वाणी से हमारे अंदर परिवर्तन न हो पावे तो ये धनी की वाणी नहीं है या हम अर्श की रूहें नहीं है। दो में से एक बात तो पक्की है, या तो कमी हम में है या कमी वाणी में। आश्चर्य की बात है, धनी की कह रहे कि हाय हाय ये अचरज हो रहा है कि ऐसे गुण भरे मेरे प्रीतम के स्वरूप का दीदार करने के बाद, इनकी ये वाणी सुनने के बाद, इस स्वरूप को रसपान करने के बाद यदि मुझ में परिवर्तन नहीं आ रहा, अर्श की इतनी सारी बातें सुनने के बाद मेरे अंदर तड़प नहीं जागृत होती, मेरे प्रीतम को मिलने की प्यास नहीं लगती, तो मैं किन मुख से अर्श की रूह का दावा कर रही, कैसी हुज्जत लेकर बैठी हूं मैं, कैसी अंगना हूं मैं कि मेरे प्रीतम के स्वरूप को सुनने के बाद, दिल में बसाने के बाद, जैसे ही चर्चा खत्म हो जाए फिर मेरी नजर इस संसार के और लग, मैं भूल जाऊं, फिर कल सुबह मुझे याद दिलाया जाए। कैसी अंगना हूं मैं, ये होत बड़ा अचरज, धनी जी कह रहे हैं बड़ा अचरज ये देखिया, ऐसा आश्चर्य में देख रहा हूं, जीवरा सुनत न होए टुक टुक। एक गुण में मेरे प्रीतम के सुन, मेरी चेतनता में मेरे प्रीतम का स्वरूप क्यों न भर आवे, क्यों मैं प्रीतम के ऊपर बारी बारी न जाऊं, कुर्बान न हो जाऊं। संसार को छोड़ना, माया को छोड़ना माने उसको छोड़ के भाग जाना नहीं, उसी में रहते हुए उसे दिल से निकालना। इसे ही कहते हैं जल में नहाइए कोरा रहिए। ये छोड़कर भागना नहीं, उसी के अंदर रहते हुए चाहत अपने प्रीतम की ओर लगी रहे, सुरता अपने प्रीतम की ओर लगी रहे, ध्यान सदा सदा अर्श की ओर लगा रहे।
ये टुक टुक होना है, ये कुर्बानियां होनी कि संसार की कोई भी सुंदरता, संसार की कोई भी चीज मुझे आकर्षित न कर सके। और आकर्षित तो तब कर पाएगी जब मेरे प्रीतम से भी अधिक सुंदर होगी और इससे अधिक सुंदर, रस भरी, सभी गुणों से लबालब भरी हुई और कोई चीज इस संसार में नहीं है। धनी जी कह रहे हैं, बड़ा अचरज ए देखिया। हम रूहों को ही कह रहे हैं, हमें ही बता रहे हैं कि इतना सुनने के बाद भी तेरी नजर यदि इस संसार के अंदर लगी हुई है तो आश्चर्य की बात है कि तूने कौन सा दावा ले लिया कि मैं ब्रह्म सृष्टि हूं, मैं राज्य की अंगना हूं, मैं अर्श से आई हूं। यदि तू ब्रह्म सृष्टि है, अर्श से आई है और मेरे प्रीतम की अंगना है तो ये स्वरूप, ये वर्णन, ये सुख सुनते ही तेरी नजर अपने प्रीतम के साथ लग जाएगी। हरवटी अधूर बिचालाक जो मोख अधूर दो लाल। मेरे प्रीतम की हरवटी और अधूर, अधूर मानो के होठ और नीचे जो ठोड़ी, वो दोनों के बीच में नीचे के होठ के नीचे जो गहराई है उसे लांक कहती है। नीचे वाले अधूर और हरवटी के बीच की गहराई की लालिमा, उसकी सुंदरता और हंसते हुए ये लालिमा और अधिक लाल हो जाती है और लाल अधूर मेरे प्रीतम के होठ इश्क की लालिमा लिए हुए है। ये इश्क के अंग है और उसी की लालिमा पूरे मुख के ऊपर छाई हुई है। जब मेरे प्रीतम के मुख के ऊपर हंसते हैं, हास्य हो जाता है तो उसी हंसी में वे पूरा मुखारविंद लालिमा युक्त नजर आता है। गाल भी लाल, जो उज्जवल और गौर दिखाई देने वाला स्वरूप और अधिक लालिमा लिए हुए। आगे कहते हैं कि कसुंबल रंग, जो कसुंबी का रंग होता है, मक्खन के अंदर एक चुटकी भर सिंदूर डाल दिया जाए और फिर उसके अंदर उसको मिक्स कर दिया जाए, वो कसुंबी रंग, उज्जवल और अति सुंदर। अधूर और हरवटी के बीच की गहराई में जो लिए हुए, जो लाख कहते हैं, होठ तो लाल है ही मेरे प्रीतम के, जुबान भी इतनी ही लालिमा लिए है और उसी लालिमा पूरे मुख के ऊपर छा जाती है। उस गौर उज्जवल लालिमा को अपनी नजरों में पर प्रीतम के मुखमंडल को, एक एक अंग की सुंदरता
अपने दिल में भर लो। मेरे प्रीतम हमें यही वर्णन करते हुए समझा रहे हैं। हरवटी अधूर बीच लांक जो मुख अधूर दोऊ लाल। पूरा मुख और अधूर सारी की सारी लालिमा, जैसे प्रातः काल सूर्योदय होता है और पूरा आसमान लालिमा से भर जाता है, बस ऐसी ही लालिमा, ऐसी ही उज्जवलता मेरे प्रीतम के मुखारविंद के ऊपर छा जाती है। ए लाली मुख देखे पीछे, हाय हाय लगत न हेड़े भाल। ए लाली मुख देखे पीछे, इसीलिए तो कह दिया ना, लाली मेरे लाल की। जब मैं देखकर चली तो हो गई लालम लाल। उस लालिमा को देखते हुए मैं भी उसी रंग में रंग गई। मेरे प्रीतम के उस सुंदरता के अंदर मैं ऐसी छा गई, ऐसी उसके अंदर अतप्रत हो गई कि प्रीतम के मुख अरविंद की इस लालिमा को मेरे दिल के अंदर बसा दिया। जब ये लाली इस लाल भरे मुख को देखने के बाद हाय हाय लगे न हैडे भाल। मेरे दिल के अंदर जैसे तीर लग जाए, दिल को छेद के निकल जाए। इश्क के बाण ऐसे लगे, इश्क के बाण हैं जो मेरे प्रीतम के मुखारविंद की लालिमा है। वो लालिमा इतनी अधिक सुंदर है, उतनी तेजोमय है, और उसके इश्क भरे रस के बाण और भाल जैसे मेरे दिल के अंदर चुभ जाते हैं। ये मुख ऐसे मेरे दिल के अंदर चुभ जाता है कि चाहने पर भी उस छवि को हम अपने दिल से हटा ना सके। ऐसे उसी के मुख के अंदर, उसी की लालिमा में हम रल गल जाते हैं। रूह प्रीतम के इस मुखारविंद की शोभा में अपने आप को डुबो देती है। शोभित हसत हरवटी, बड़ी अचरज सलुकी मोख। ऐसे सुंदर हरवटी मेरे प्रीतम के मुखारविंद के ऊपर और अधिक शोभायमान लग रही है, और इसी के साथ इसकी सुंदरता से मेरे प्रीतम का मुख, मेरे प्रीतम के मुख की शोभा और अधिक सुंदर निखर उठती है और अधिक सुंदर नजर आती है। रोह देखे अंतर आँखा खोल के, तो उपजत हर्ष सुख। रूह जब अंतर की आंखें खोल के इस स्वरूप को निहारती है, इस स्वरूप के एक एक गुण को दिल में बसा लेती है, अंग अंग के साथ अपने आप को जोड़ देती है।
बाह्य स्वरूप और उसी अंग के साथ की हुई लीला की बातूनी स्वरूप, बातूनी सुख। ये दोनों सुख रूह को जब प्राप्त होते हैं तब अर्श के सारे सुख दिल के अंदर समा जाते। तब लग रहा है कि अर्श के सारे सुख मेरे दिल के अंदर है। अब मुझे कहीं और नजर लगाने की जरूरत ही नहीं। मेरे प्रीतम के मुख के साथ साथ अर्श के सारी नियामतें, अर्श के सारे सुख मेरे दिल में छा गए। हंसते हुए मेरे प्रीतम का स्वरूप, इस सुंदर हरवटी की शोभा पल पल मेरे दिल के अंदर बसती हुई एक आंदोलित सा मुझे कर देती है और उसी के रूप रस रंग के अंदर मैं अपने आप को खो देती हूँ। क्या कहो गौर घालन की शोभित अति सुंदर। मुखमंडल के ऊपर मेरे प्रीतम के गुलाबी गाल, और उस गाल की शोभा अंग अंग से जैसे आनंद आनंद उठ जाता है, वैसे ही मेरे प्रीतम के गालों की शोभा को देखते ही मन मचलने लग जाता है। दिल उसी गालों को चुमने के लिए तड़प उठता। आपके गालों की उस लालिमा को चुरा लेने के लिए दिल तड़पता है। ऐसे मेरे प्रीतम के गौर उज्जवल लालिमा युक्त उस गाल की शोभा अति सुंदर दिखाई देती है। जो देखो नैना भर के तो सुख उपजे रूह अंदर। जब उस गौर उज्जवल गाल को, उसकी शोभा को जब मैं देखती हूँ, पूरे मुखारविंद के एक एक अंग की शोभा एक से बढ़कर एक, कोई अंग ऐसा नहीं है कि जिसमें कोई कमी महसूस हो। वैसे भी आशिक रूह, इसकी आशिकी ही ये है कि अपने माशुक में उसे कभी कोई कमी नजर ही न आवे। और ये तो मेरे अर्श के सुभान, मेरे प्रियतम, मेरे प्राण वल्लभ, उनके मुखारविंद की शोभा, उसका तो बात ही क्या कर। उस गाल की शोभा और उस गाल की लालिमा इतनी अधिक सुंदर दिखाई पड़ जाती है कि मेरी नजर वहीं पे अटक जाती है, वहीं पे टिक जाती है। और उस गालों की शोभा को देखते देखते मुझे अर्श के सुखों का एहसास, अर्श के सुखों का आनंद यहाँ पे प्राप्त हो जाता है। क्यों कहो गाल की सलो की, क्यों कहो गाल का रंग। क्यों कहूं गाल की सलू की, कैसी शोभा बनी है। बस नैना भर के देखते ही रहना चाहिए, जैसे मेरी प्यास कभी न बुझे, मैं तृपित ही न हो जाऊं।
बस देखती ही रहूं, देखती ही रहूं। जब तक सांस चलती है तब तक बस मेरे प्रीतम के इस मुख की शोभा को मैं बस उसी को दिल में भरते हुए उसी की शोभा में डूबती रहूं। और फिर भी वो शोभा कम नहीं होती जाएगी, वो पल पल और अधिक आनंद देने वाली शोभा। नैना भर के तृपित होने तक इस सुख को मैं देखती रहूं। क्यों कहूं गाल की सलूकी, इस गाल की शोभा, उसकी लालिमा की बातें मैं क्या कहूं। उस गाल का रंग की उज्जवलता, इससे अधिक तो मैं भी क्या कह सकता हूं सुंदर साथ जी। ये लालिमा, ये सुंदरता इस शब्द में वर्णन न होने वाली बातें है। यहाँ पे कोई चीज ऐसी नहीं है कि जिसकी तुलना करके कहा जाए कि मेरे प्रीतम के मुख के ऊपर ऐसे रंगों की शोभा छाई हुई है, ऐसी लालिमा है, ऐसी उसकी सुंदरता है। इसकी तुलना करने के लिए कोई शब्द ही नहीं है इस संसार के अंदर, कोई चीज नहीं है इस संसार के अंदर कि जिसको बताकर कहा जाए कि मेरे प्रीतम के गालों की शोभा इसके जैसी चमक रही। ऐसे सुंदर मेरे प्रीतम के मुखमंडल की शोभा को मैं निरखती रहती हूँ। अनेक गुण गालन में, जो ज्योत किरण रंग तरंग। अनेक गुण इन गालन में, प्रीतम के इन गालों के शोभा, इसके अनंत गुण, उसकी तेज, उसकी किरणें, किरणों की तरंगे, ऐसा लग रहा है कि ये मेरे प्रीतम के गाल मुझे अपनी ओर आकर्षित करते हुए कहती है कि हे मेरी आजा और एक बार इन गालों को चूम ले, ये लालिमा को चुरा ले मेरे गालों की, ये रस को पी ले अपने अधरों से, इस लालिमा को अपने अधर पे लगा कर तू भी लाल हो जा। ऐसी सुंदर सलूकी, ऐसी सुंदर शोभा, ऐसी सुंदर उज्जवलता, नरमाई, कोमलता और चंचल चपल गाल भी ऐसे नजर आते हैं जैसे मुझे अपनी ओर पुकार पुकार कर बुला रहे हैं। ऐसा दिल के अंदर एहसास होता है। बारीक सूखा स्वरूप के, कोई जाने रूह मोमिना। इन स्वरूप के इन बारीक सुखों की बातें हम रूहों के अलावा और कोई नहीं जान सकता। प्रीतम के मुखारविंद के ऊपर के ये अनंत गुण, एक एक अंग के अपार गुण, एक एक अंग की इस शोभा को, इस सुंदरता को हम रूहों के अलावा और कोई नहीं जानता। हम ही वो अर्श की रूहें हैं, तभी तो नजर आता है, तभी तो ये सुख दिल में बस जाता है। हमारे सिवा ये सुख लेने वाला और कोई नहीं हो सकता। ये हमारे ताले लिखा है। ये बानी हम रूहों के वास्ते अर्श से मेरे प्रीतम लेकर आए। ये अर्श का सारा सुख हम रूहों को
इसलिए दिया जा रहा है ताकि हमें अर्श की सारी स्मृति फिर दिल में बस जाए। इस मुखमंडल की शोभा, इसके एक एक अंग की बारीक से बारीक लीक की शोभा भी, एक एक बारीक नसों की शोभा मेरे धनी ने हमारे दिल के अंदर बसा दी। रूहों के अलावा ये सुख और कोई नहीं ले सकता। इश्क इलाम जो साया ही को जाके होसी अर्श में ताना, जाके होसी अर्श में तन। हम रूहों के जो मूल स्वरूप अर्श के अंदर है, वो ही रूहें जिन्होंने दावा ले रखा है अर्श का, जिन्होंने दावा ले रखा है धनी की अंगना का, वो ही रूहें प्रीतम के मुखमंडल के ऊपर के ये अनंत सागरों के गुण, इलम के गुण और इश्क के भी रस, ये सारे रस मेरे प्रीतम के मुख के ऊपर छाया हुआ। ये आठों सागर और कहीं नहीं, ये आठों सागर मेरे प्रीतम के मुख मंडल के ऊपर छाए हुए हैं। उनके सारे गुण जैसे मेरे प्रीतम के मुख के ऊपर लहरा रहे हैं। यही इश्क जो हमें पल पल प्रीतम के साथ जोड़ रहा है और आनंद मिल रहा है। इल्म का सागर हमें प्रीतम के रस सागर में डुबा रहा है। इल्म से ही इश्क का रस हमारे दिल के भीतर पहुंच रहा है। ये इल्म और इल्म का सहूर, यही हमें प्रीतम के इश्क का आनंद पल पल दे रहा है। अर्श की रूहें इन सागरों में पल पल डुबकी लगाती हुई मेरे प्रीतम के इश्क और आनंद में डूबी रहती है। ए मोखाचरज अद्भुत गुण केते कहूं घालाना, ऐसे अचरज और अद्भुत शोभा लिए। यहाँ तो ऐसा कोई सुख, कोई शोभा होती ही नहीं है। जिन मुख के पर आठों सागरों के गुण लहराते, जिन मुख के ऊपर अर्श की अद्भुत सुंदरता छाई हुई हो, नूर के सारे गुण जिस मुख के ऊपर दिखाई देते हो, ऐसे सुंदर मुख, अद्भुत और अचरज, आश्चर्य देने वाला, इस सुंदर मुख को और इस मुख के सुंदर गालों की शोभा को मैं अपने दिल में बसा लेती हूँ। ए रूहे जाने सुखा बारिका हर गुण अनेक रोशाना, ए रूहे जाने सुख बारिक, ये मेरे प्रीतम के मुखारविंद की शोभा की बारीक गुणों की बातें अर्श की रूहें ही जान। अर्श की रूहों के दिल में ही ये शोभा सुंदरता बस जाएगी। वो ही प्रीतम की नैनों की गहराई में डुबकी लगाएगी।
वो ही प्रीतम के पलकों की छाव में आराम पाएगी। वो ही रूह काले घने गुंगरा मेरे प्रीतम के केश की अद्भुत सुगंध को महसूस करेगी। यही रूह मेरे प्रीतम के गालों की, मेरे प्रीतम की होठों की इस लालिमा को चुरा लेगी। यही अर्श की रूहें मेरे प्रीतम की नासिका के अद्भुत गुणों को, अद्भुत सुंदरता को अपने दिल में बसा लेगी। ये कई गुण मेरी रूह जाने, ये बारीक एक एक गुण की सुंदरता शोभा हम रूहों के सिवा और कोई नहीं जान सकता और न कोई पा सकता है। रूह के नैना खोल के देखो दो घाल। इस प्रीतम के मुखार को रूह के नैना खोल के दोनों गालों की शोभा को मैं निरखती रहती हूँ। आशिक को मासुक का कोई भेद गया रंग लाल। और हम आशिक रूहों को प्रीतम माशुक के अंग अंग की इस लालिमा दिल के अंदर उतर गई। हमारे दिल के अंदर वो छा गई। आशिक रूहों को ही मेरे प्रीतम के इन अनंत गुणों और उस गुणों की अंदर के कई गुण, गुण के भी गुण जो हमें अपार आनंद देने वाले हैं, वो आनंद लेने वाली रूहें जाने कि कैसे मेरे प्रीतम के इस स्वरूप का आनंद हमारे दिल के भीतर पहुंचकर हमें अपार सुख प्रदान करता है। ऐसे अपार सुख लेने वाली सभी रूहों के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। कोई